एक हाथी गांव में रोड रोलर मशीन चलाकर कच्ची सड़क को सीधा कर रहा होता है। तभी मशीन का हैंडल जाम हो जाता है। हाथी जोर लगाता है पर हैंडल नहीं घूमता। तभी एक चूहा वहां आता है। चूहा छोटे से होल में घुसकर हैंडल के अंदर फांसी मिट्टी निकल देता है। हैंडल फिर से स्मूथ घूमने लगता है। हाथी खुश होकर चूहे को उठा लेता है और दोनों मिलकर सड़क का काम पूरा कर देते हैं। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया